मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। किष्किंधा कांड में भगवान श्री राम जी ने सुग्रीव जी को राज्य दे दिया है और लक्ष्मण जी और हनुमान जी ने जाकर वहाँ पर उनका राज्याभिषेक करवाया। भगवान श्री राम जी ने सुग्रीव को पुनः बुलाया और कहा कि वर्षा ऋतु बीत जाने के बाद अपने वानर सेना को सीता जी की खोज में भेजिए। तो सुग्रीव जी ये सुनकर प्रसन्न हुए और वापस अपने राज्य चले गए। तो आइए आगे का प्रसंग सुनते हैं। लक्ष्मण देखु मोर गन, नाचद बारिद पेक, ग्रहि बिर तीरथ हर्ष जस, विष्णु भगत कहूँ देख सियावर राम। जय जय राम मेरे प्रभु राम, जय श्री राम। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण, देखो मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं, जैसे वैराग्य में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियहीन डर पत मन मोरा, दामिनी दमक रह न घन माही, खल के प्रीति जथा थिर नाही। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बरसहि जलद भूमि नियराए, जथा न वहीं बुध विद्या पाए, बुध अघात सहई गिरि कैसे, खल के बचन संत सह जैसे। बादल पृथ्वी के समीप आकर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नर्म हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत कहते हैं। क्षुद्र नदी भरी चली तो राई, जस थोरे हूँ धन खल इतराई, भूमि परत भाडा बर पानी, जनु जीवहि माया लपटानी। छोटी नदियाँ भरकर किनारों को तोड़ती हुई चली, जैसे थोड़े धन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं, अर्थात मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदला हो गया है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। समिट सिमिट जल भरहि तलावा, जिमि सद्गुण सज्जन पहियावा, सरिता जल निधि महु जाई, होई अचल जिमि जिव हरि पाई। जल एकत्र होकर तालाबों में भर रहा है, जैसे सद्गुण एक एक करके सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल हो जाता है, अर्थात आवागमन से मुक्त हो जाता है। तो जन्म मरण का जो चक्र है उससे मुक्त हो जाता है जब वो श्री हरि के शरण में चला जाता है। हरित भूमि तृण संकुल, समुझ परहि नहीं पंत, जिमि पाखंड बादते, गुप्त होई सद ग्रंथ सियावर राम। जय जय राम मेरे प्रभु राम, जय श्री राम। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते, जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़हि जनु बटु समुदाई, नव पल्लव भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेंढकों की ध्वनि, दादुर मेंढक को कहते हैं, चारों दिशाओं में मेंढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्ष में नए नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे
ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए हैं जैसे साधक का मन ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जवास पात बिन भयऊँ, जस सुराज खल उद्यम गयऊँ। खोजत कतहु मिलई नहीं धूरी, करई क्रोध जिम धर्म ही दूरी। मदार और जवासा बिना पत्ते के हो गए हैं, उनके पत्ते झड़ गए हैं। जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा, उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। शशि संपन्न सोह मही कैसी, उपकारी के संपत्ति जैसी। निशितम घन खगोत बिराजा, जनु दम्भ कर मिला समाजा। अन्न से युक्त लहलाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी कैसे शोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति। रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दंभियों का समाज आज उठा हो। महावृष्टि चली फूट की आरी, जिमि सुतंत्र भये बिगरहि नारी। कृषि निडावहि चतुर किसाना, जिमि बुध जता जहि मोह मद माना। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियां फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकालकर फेंक रहे हैं। जैसे विद्वान लोग मोह मद और मान का त्याग कर देते हैं। देखत चक्रवाक खग नाही, कलहि पाई जिम धर्म पराही। ऊसर बरसई तृण नहीं जामा, जिमि हरिजन हिय उपज न कामा। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाता है। ऊसर में वर्षा होती है पर वहाँ तक घास नहीं उगती। ऊसर उस जगह को कहते हैं जहाँ कुछ भी उत्पन्न नहीं होता, मतलब बंजर भूमि होती है। जैसे हरि भगत के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता, वैसे ही वहाँ पर घास तक नहीं उगती। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ी जिमि पाई सुराजा। जह तह रहे पथिक थकी नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायान है, जैसे सुराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। कबहु प्रबल बह मारुत, जह तह मेघ बिलाई। जिमि कपूत के उपजे, कुल सदर्म नसाई। कबहु दिवस मह निबिड़तम, कबहु प्रटग प्रतंग। बिन सई उपजई ज्ञान जिम, पाई कुसंग सुसंग। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय श्री राम। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म नष्ट हो जाते हैं। और कभी बादल दिन में घोर अंधकार छा जाता है, और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। वर्षा बिगद शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखहु परम सुहाई। फूले कांस सकल मही छाई, जनु वर्षा कृत प्रगट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण, देखो वर्षा ऋतु बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई।
फूले हुए कांस से सारे पृथ्वी छा गई है, मानो वर्षा ऋतु ने अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। कांस होता है सरकंडे, जिसे सरकंडे कहते हैं, वो कांस होता है। उदित अगस्त्य पंथ चल शोषा, जिमिलो भई शोषई संतोषा। सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। अगस्त्य के तारे ने उदय होकर मार्ग जल को सोख लिया, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियों और तालाब का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय। रस रस सूख सरित सर पानी, ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी। जाने शरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिमि सुकृत सुहाए। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए हैं, जैसे समय पाकर सुंदर सुकृत आ जाते हैं, जैसे अर्थात पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंक नारेनु सोह असि धरनी, नीति निपुण नृप के जसी करनी। जल संकोच विकल भई मीना, अबुध कुटुम्ब जिमि धनहीना। ना कीचड़ है ना धूल, इससे धरती निर्मल होकर ऐसी शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख अर्थात विवेक शून्य गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होता है। बिनु घन निर्मल सोह आकाशा, हरिजन इव परिहरि सब आशा। कहूँ कहूँ वृष्टि सारदी थोरी, कहूँ एक पाव भगति जिम मोरी। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसे शोभित हो रहा है जैसे भगवत सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, कोई विरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। चले हर्षित जिनकर नृप, तापस बनक भिखारी। जिमि हरि भगत पाई श्रम, तजहि आश्रमी चारि। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय श्री राम। शरद ऋतु पाकर राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी हर्षित होकर नगर छोड़कर चले, जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। सुखी मीन जे नीर अगाधा, जिम हरि शरण न एकौ बाधा। फूले कमल सोह सर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। जो मछलियाँ अथाह जल में हैं वे सूखी हैं, जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलने से तालाब कैसी शोभा दे रहे हैं, जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण होने पर शोभित हो जाता है। गुंजन मधुकर मुखर अनूपा, सुंदर खगरव नाना रूपा। चक्रवाक मन दुखिनि सपेखी, जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी। भौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्रि देखकर चकवे के मन वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरे की संपत्ति देखकर दुष्ट को दुख होता है। चातक रटत तृषा अति ओही, जिमि सुख लहै न शंकर द्रोही। सरदा तप निशि शशि अपहरई, संत दरस जिमि पातक टरई। पपीहा रट लगाए हुए हैं, उनकी बड़ी प्यास है, जैसे श्री शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता। शरद ऋतु के ताप
को रात के समय चंद्रमा हर लेता है और संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। देखी इंदु चकोर समुदायी, चितवहीं जिम हरि जन हरि पाई। मसक दंस बीते हिम त्रासा, जिमि द्विज द्रोह किए कुल नासा। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देखकर इस प्रकार टकटकी लगाए हैं जैसे भगवान को पाकर दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस के जोड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए हैं जैसे ब्राह्मण के साथ वैर करने से कुल का नाश हो जाता है। भूमि जीव संकुल रहे, गए शरद ऋतु पाई। सदगुरु मिल जाहि जिमि, संशय भ्रम समुदाय। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय श्री राम। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे वे शरद ऋतु पाकर वैसे ही नष्ट हो गए हैं जैसे सद्गुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम समूह नष्ट हो जाते हैं। वर्षागत निर्मल ऋतु आई, सुदिन तात सीता के पाई। एक बार कैसे हूँ सुधि जानो, कालहु जीत निमिष महुआनो। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी।